ध्रुकेश क्लास में आप सभी का स्वागत है। यदि आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दें और साथ ही बेल आइकन को दबा दें। जानते हैं आरआरबी ग्रुप डी का अपडेट क्या है। आरआरबी ग्रुप डी परीक्षा के नतीजे आज। ये हैं ग्रुप डी फिजिकल का क्राइटेरिया। आरआरबी ग्रुप डी रिजल्ट 2019। रेलवे रिक्रूटमेंट बोर्ड आरआरबी ने ग्रुप डी परीक्षा के परिणाम आज जारी किए जाएंगे। रेलवे के आधिकारिक सूचना के मुताबिक रेलवे ग्रुप डी रिजल्ट आज आरआरबी की आधिकारिक वेबसाइट indianrailway.gov.in पर दोपहर 3 बजे के बाद जारी किए जाएंगे। इसके साथ इस परीक्षा में सफल होने वाले कैंडिडेट का फिजिकल टेस्ट लिया जाएगा, जिसकी लिस्ट भी आज जारी की जाएगी। फिजिकल टेस्ट के डेट और स्थान की जानकारी सफल कैंडिडेट को वेबसाइट के माध्यम से दी जाएगी। यहाँ जाने क्या है ग्रुप डी फिजिकल का क्राइटेरिया। पुरुष अभ्यर्थी 35 किलोग्राम भार की वस्तु को बिना एक भी बार जमीन पर रखे 2 मिनट में 100 मीटर लेकर जाना है। साथ ही 1 किलोमीटर की दूरी 4 मिनट 15 सेकंड में दौड़ना है। महिला अभ्यर्थी 20 किलोग्राम भार की वस्तु को 2 मिनट में बिना जमीन पर रखे 100 मीटर लेकर जाना है। 1 मीटर की दूरी 4 मिनट 15 सेकंड में दौड़ना है। आरआरबी ग्रुप डी रिजल्ट 2019। रेलवे ग्रुप डी सीबीटी परीक्षा का रिजल्ट आज 3 बजे के बाद मोबाइल पर ऐसे कर पाएंगे चेक। रेलवे ने रिजल्ट और उसके बाद की तमाम जानकारियों के लिए कैंडिडेट को लगातार आरआरबी की वेबसाइट देखते रहने का आग्रह किया है। रेलवे ग्रुप डी एग्जाम में 1.7 करोड़ छात्र बैठे थे। यह एग्जाम पिछले साल 17 सितंबर से 17 दिसंबर के बीच आयोजित की गई थी। इससे पहले आरआरबी के डायरेक्टर ने कहा था कि फरवरी के महीने में ही रिजल्ट घोषित कर दिए जाएंगे, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। हालांकि अब 4 मार्च को रिजल्ट घोषित करने की बात आधिकारिक रूप से सामने आई है। तो आज का अपडेट ये रहा। अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें।